इस भाई साहब के बेटे के स्कूल में कंपटीशन चल रहा होता है कि जो भी पेस्ट्री क्रीम से एक स्नैक वाले केक को बना करके लेकर आएगा उसको 1 लाख रुपए तक का गिफ्ट दिया जाएगा। फिर क्या इस भाई साहब का बेटा अपने पापा से आकर जिद करता है और अपने पापा से पेस्ट्री क्रीम से एक स्नैक वाले केक को बनाने के लिए बोलता है। फिर क्या दोस्तों ये भाई साहब अपने बेटे की जिद को देखकर बनाने लग जाते हैं पेस्ट्री क्रीम से एक स्नैक वाले केक को बनाने में। जब तक गाइस ये भाई साहब पेस्ट्री क्रीम से एक स्नैक वाले केक को बना रहे हैं, आप लोग जल्दी से कमेंट में बताओ आपको चॉकलेट खाना पसंद है फिर केक। जिसको चॉकलेट खाना पसंद है वो वीडियो को लाइक करेगा और जिसको केक खाना पसंद है वो चैनल को सब्सक्राइब करेगा। दोस्तों आप लोगों ने पहले कभी पेस्ट्री क्रीम से एक स्नैक वाले केक को बनता देखा है? ऐसे ही आप लोग लास्ट में स्नैक वाले केक को देखोगे आप लोग तो एकदम से चौंक जाओगे। और कमेंट में बता देना आप लोग पेस्ट्री क्रीम से क्या बनवाना चाहते हो। फाइनली दोस्तों ये भाई साहब अपने बेटे के लिए पेस्ट्री क्रीम से स्नैक वाले केक को बना करके तैयार कर देता है जो देखने में कितना रियल दिखाई दे रहा है ना।